आपका खामन जितना मर्जी गंदा है ना, आपके आशिक से 1000 दर्जे बेहतर है। ये 10 मिनट का जो प्यार है ना, वो कोई भी कर सकता है, लेकिन सारी जिंदगी का जो प्यार है ना, वो सिर्फ आपका हस्बैंड ही आपको दे सकता है। और जो शख्स आपको हमदर्द लग रहा है ना, आपसे फोन पे चैटिंग कर रहा है, बातें कर रहा है, मुझे बताओ, अगर वो इतना ही अच्छा होता तो एक शादीशुदा औरत के साथ बातें क्यों करता? और अगर वो खुद भी शादीशुदा है, तो जब वो अपनी बीवी का नहीं हुआ तो तेरा क्या होगा?